मरवा देखो ओके वो और सीधा पानी में Good morning everyone and assalamu alaikum. Welcome back to another vlog from the resort. I hope आप सब बिल्कुल ठीक हैं, मजे में खुश हैं. वालेकुम अस्सलाम. वो देखिए पीछे अब्दुर्रहमान है, यहाँ मरवा है. We are all set and ready for breakfast today. और आज का हमारा ब्रेकफास्ट बहुत ही मजेदार होने वाला है. मरवा भी रेडी है. हम एलिफेंट के साथ खाएंगे. Are you excited? Yeah. नाश्ता करने जा रहे हैं. चलो आओ हम ब्रेकफास्ट करने जा रहे हैं. अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी ठीक है. आइए चलते हैं नाश्ता आजा जी चलते हैं. ये देखिए हमारा रिजॉर्ट, ये हमारा रूम था और अभी हम सिर्फ नाश्ते की तरफ जा रहे हैं आगे. और रात एरिया का रास्ता पता है? यस पता है. हम रात को जो है ना ये देखें जिराफ्स देखते हुए सोए हैं. ये रात को हम इनके साथ सोए हैं, इनको देखते हुए सोए हैं और बड़ा मज़ेदार व्यू था. चले जी मरवा अब्दुर्रहमान ने कह दिया बहुत भूख लगी है, नाश्ता करने चलते हैं हमारे नाश्ता करते हैं. देखते हैं हमें आज नाश्ते में क्या मिलता है यहाँ पर. मॉर्निंग एक्सरसाइज. गुड मॉर्निंग फ्लेमिंगोस. I like flamingos. You like flamingos? Hi Blue. Hi Blue. हम यहाँ गए थे. Good morning, turtles. Okay, we are here for the breakfast. वो देखो parrots. Oh, welcome. Wow. Your right arm on the side. Stay steady. ये देखिए सहरिश ऐसे. ये देखिए Oh. Jelly wings. One more. Okay, जी, so our breakfast is here. मरवा अब्दुर्रहमान. अभी आपके waffles आ रहे हैं kids. मैं इसको खाकर खाऊंगा. That's our breakfast with parrots. Here. Thank you. Abdurrahman, do you like it? Abdurrahman is doing the breakfast. Marwa is doing the breakfast. चलो पी लो बेटा. मिक्स क्या कर रहे हो मरवा? कैसा आपका ब्रेकफास्ट? Okay, are you ready to play? Now we are playing game. Yes. चलें एक ही जीते हैं हम अभी तक. Let's see if we can find now. You're so smart. You know what's the bet? What's the bet? Play sex. You stand here. We sit. So our breakfast is done. चलो जी अब यहाँ से निकलते हैं. It was nice and मजे का. ओह वो आपके पास आने की कोशिश कर रहा है अब्दुर्रहमान. आ जाओ आ जाओ. चलो जी ये था हमारा आज का ब्रेकफास्ट विद ट्रॉपिकल बर्ड्स और मज़ेदार था. मज़ा आया हमें नाश्ता करने का. आपको कैसा लगा नाश्ता? फुल हो गए हैं आप इतनी जल्दी? अभी तो पूरा भी नहीं खाया और फुल हो गए. मरवा को मज़ा आया? Abdurrahman, did you enjoyed your breakfast? Yes. Nice.
There is Hippo. Good morning, Hippo. Hippo सो रहा है. Okay, okay. उल्लू का पट्टा. Abdurrahman, it's your turn now. Oh! Abdurrahman, don't be scared, okay? Smile. Not that one. Left. Left one, yes. Make sure one finger is inside. Tanah ध्यान से बाजू थक जाता है. मरवा देखो. ओके वो रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स. लुई हाय से लुई देखो इधर. He's looking at you. He seems angry. No, it's natural behavior. They're sitting out in the wild, scared for the Oh. Okay, we are going out from the cave. Oops. Come out. So now we will see the ducks and the ostriches. आपको देखनी है? वो है जो थोड़ी वाली जबरदस्त. हाँ. Hi, duck. You want to feed the ducks? Mama, take. Take. Let's feed the ducks. Abdurrahman. वो देखो. ये बकरा नहीं, Pakistani goat. पाकिस्तानी गोट. बकरा. पाकिस्तानी. बाबा. ओ बेबी आल्सो स्मॉल बेबी. यहाँ पे सारी birds हैं ये देखिए. We had hello. Oh, you're so sweet. अच्छा जी ये यहाँ पे पीछे आए थे हम लोग सारी की बर्ड्स देखने और आपको बर्ड्स की प्यारी प्यारी आवाज़ आ रही होगी. यहाँ डक्स थी, बर्ड्स थी और बहुत ही प्यारी प्यारी बर्ड्स थी. हर तरह की बर्ड्स थी. वो ऑफ कोर्स उसके अंदर है तो वीडियो में दिखाना थोड़ा सा मुश्किल है अगर आपको नज़र आई नहीं तो. अब हम लोग एक और बर्ड देखने आए हैं यहाँ पे. Oh, cockatoo is my favorite one. हेलो. I love you, cockatoo. हेलो. Hello. He's trying to say hello. Hello. How are you? Hello. Hello. Assalamualaikum. Good morning. Oh, he's saying hello. तो ये था बर्ड पार्क और बर्ड पार्क से हम लोग यहाँ कॉकटूज और सारी बर्ड्स को देख के यहाँ से हम निकल रहे हैं. Let's go. So now we are going to feed the ostriches. अब हम ऑस्ट्रिच के पास जा रहे हैं. ये देखो ऑस्ट्रिच आपको दिखाते हैं. ऑस्ट्रिच वो देखो. Come on. Hello. Hello. Good morning. All right. Who is doing first? Of course, Baba. Finished? Wait. Sabah. आज. Why didn't you feed them? Abdurrahman. चलो जी ऑस्ट्रिच को खाना खिलाना था वो भी खिला दिया है हम लोगों ने. ओह ये देखो कितनी प्यारी है ये बेबी गोट. खाना. कितनी प्यारी है ये बेबी गोट. देख के आपको खा ना जाए. नहीं. लेकिन ये कितनी क्यूट है. मरवा अब्दुर्रहमान की साइज की है. वो देखो वो बहुत तेज है. ये देखो ना, शरारती है ना. और वो जो ऊपर बैठा हुआ देखो उसने वहीं से जंप मारनी है आपके पास. इसने जंप करके बाहर जाना. वो देखो there's a little baby. This is where we get honey and then you eat.
Marwa likes honey. Oh, wow. I hope the bees won't follow us. Yeah. जानवर किसी का भी हो बहुत ही प्यारा लगता है सीरियसली. एनिमल्स जितने भी होते हैं ना, बेबी गॉड्स या बड़े भी बहुत क्यूट होते हैं. अल्लाह ताला ने बहुत ही खूबसूरती रखी है इनमें. चलें जी, हमारा जू का टूर जो है वो यहाँ पे फाइनल हो गया है. बहुत ही बड़ा जू है. लाइक देयर आर मोर देन 20 एक्टिविटीज़ और सीरियसली सबकी सब बहुत ही मज़ेदार हैं. हमने काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ कर ली हैं. अब हम लोग यहाँ से चलते हैं स्विमिंग पूल वाले एरिया में लेके चलते हैं आपको रिजॉर्ट के. देखते हैं लुकमान किधर गए हैं. वो तो आगे जा रहे हैं, वो देखें. चलें जी, ये हम लोग जो है आ चुके हैं वापस. अब हम अपने रिजॉर्ट की तरफ जा रहे हैं. चलते हैं हम अपने रिजॉर्ट की तरफ और वहाँ पे जाके आपको लेके चलते हैं स्विमिंग पूल वाले एरिया में, क्योंकि बच्चों को जाना है स्विमिंग पूल वाली साइड पे. आपको पता है स्विमिंग पूल जहाँ भी हो इनको बड़ा शौक होता है जाने का. A little later. चले एवरीवन, वेलकम बैक. अब आप लोगों को दिख रहे हैं लुकमान, अब्दुर्रहमान और मरवा इन ए स्विमिंग ड्रेस. तो उसका रीज़न ये है कि हम जहाँ जाते हैं ना अपना स्विमिंग ड्रेस साथ लेकर जाते हैं. अच्छा मजाक कर रही हूँ, नहीं, हम लोगों ने स्विमिंग पूल जाना था, हमें पता था दिस वाज अ पार्ट ऑफ प्लान. तो चलें जी, अब हम स्विमिंग पूल लेके जा रहे हैं बच्चों को. और मैं नहीं स्विमिंग पूल में जा रही, मैं सिर्फ बैठ के इनको सड़ूंगी, मैं देखूंगी. एक मिनट आया अभी. क्या हुआ, कुछ लगता है भूल गए आप? लगता है ये कुछ भूल गए तो ये वापस जा रहे हैं. लेकिन चले हम लोग स्विमिंग पूल की तरफ अब जा रहे हैं. वहाँ जाके देखते हैं कि यहाँ का स्विमिंग पूल कैसा है. कल रात को हम गए थे लेकिन मैंने व्लॉग इसलिए नहीं बनाया क्योंकि बड़ा आपको नज़र नहीं आना था कुछ भी. तो मज़े की जगह है, आपको वहाँ लेकर चलते हैं. तब तक आप देखें ये जिराफ्स, वो देखो वो खाना खा रहे हैं जिराफ. दिस इज़ द प्ले एरिया. ये देखें जी, ये है स्विमिंग पूल और वो बच्चे कर रहे हैं स्विमिंग. ये बैठे हुए हैं लुकमान और ये बैठी हूँ मैं यहाँ पे. मैंने तो सिर्फ इनको देखना है, मैंने तो स्विमिंग नहीं करनी. बच्चे स्विमिंग कर रहे हैं. आप कब जाएंगे पानी में? मैं नहीं जा. प्लान चेंज हो गया आपका? पानी थोड़ा सा. ओके अब्दुर्रहमान, गो इनसाइड. कोई बात नहीं. वो देखें यहाँ पे आप कुछ खाने पीने के लिए जूस वगैरह भी ले सकते हैं. That's a huge sitting area. और ये देखिए, I love the look, I love the view, I love the look. ये देखिए डॉल्फिन स्लाइड है, यहाँ से आएंगे बच्चे अभी. And go. और सीधा पानी में. अब अब्दुर्रहमान आ रहा है. अब हम यहाँ से सब पैक करते हैं और चलते हैं अपने होटल रूम में. चलो आओ चले. चलो जी, बच्चों ने स्विमिंग पूल से भी नहा लिया है. अब्दुर्रहमान वो आ रहा है और मरवा और लुकमान आगे आगे जा रहे हैं. आपने क्यों नहीं स्विमिंग की? पानी देख के डर गए थे आप? पानी ठंडा देख के डर गए थे. चलो जी, अब हम यहाँ से अपने होटल रूम में जाएंगे, बच्चों को शावर देंगे, फ्रेश करेंगे और फिर आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद. Soon after. अच्छा जी, आज है हमारा चेकआउट एंड बेसिकली इस टाइम हम लोग कर रहे हैं अपने होटल से चेकआउट. तो मैं यहाँ पे ना आपको पता है एज रेडी फॉर चेकआउट जा रहे हैं घर. आज हम वापस घर जा रहे हैं. चलो भाई चलते हैं, चेकआउट का टाइम हो चुका हुआ है. तो अब मैं सारा कुछ चेक करी थी, कुछ रह तो नहीं गया. एंड यस, कुछ भी नहीं रह गया. तो अब हम बस यहाँ से निकलते हैं वापस अपने घर की तरफ और आपको मिलते हैं रास्ते में. ओके चलो जी, अब हम अपने पूरे इस रूम को कर रहे हैं बाय बाय. बहुत मजा आया. स्टे हमारा जो था वो बहुत फैंटास्टिक था. चलो जी, निकाल दे इसको. निकाल दे. चलो लेट्स गो. बाय होम एंड इट्स टाइम टू गो. बाय कर दें जिराफ को बिकॉज वी आर गोइंग राइट नाउ. तो अब हम लोग यहाँ से जा रहे हैं. मजा आया, बहुत मजा आया. चलो यहाँ से निकले. माशाल्लाह से बहुत जबरदस्त मजेदार था. इट वाज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस. चलो बच्चों आ जाओ, चले लेट्स गो. अब्दुर्रहमान बी केयरफुल, गिरना नहीं. आप ऐसे गिर भी जाते हो. ये बहुत दफा गिरा है, आपने शायद वीडियोस में देखा भी होगा. ऐसी छोटी मोटी वेकेशंस जो है वो होती रहती है, मज़ा भी आता है. लेकिन जो जितनी छोटी होती है ना, फिर उसका दिल करता है कि यार ये बहुत जल्दी ख़त्म होगी. पर आपके लिए बड़ी बड़ी वेकेशंस भी लाएंगे हम जल्दी जल्दी इंशाल्लाह. वेरी जल्द. थोड़ा लंबी वाली आने वाली है. ले जी, हमारी गाड़ी निकल पड़ी है अब घर की तरफ. तो हम लोग जो है ना सीधा जाएंगे घर. बाय बाय एमिरेट्स पार्क एंड जू एंड थैंक यू सो मच
special shout out to Emirates Park Zoo and Resort. Thank you so much for having us and thank you so much for this opportunity to shoot a video with us. और बहुत मज़ा आया हम लोगों को यहाँ पे वीडियो शूट करने का, कंटेंट क्रिएट करने का बहुत मज़ा आया और इट वाज अ वेरी नाइस एक्सपीरियंस. नाइस भी नहीं आप कह सकते, फैंटास्टिक एक्सपीरियंस. और लुकमान को भी बहुत मज़ा आया. मरवा और अब्दुर्रहमान ने भी फुल एंजॉय किया, जिसको कहते हैं ना फुल एंजॉय किया, वो वाला एंजॉय किया. ऐसे ही जू बड़ा प्यारा लगता है. जू बहुत अच्छा था, एनिमल्स बहुत अच्छे थे. इट वाज एजुकेशनल. और मज़े की बात यह है कि जानवर किसी का भी हो, जानवर का बच्चा हो या जानवर हो, अल्लाह ताला ने हर अपनी जो मखलूक है ना उसको बहुत प्यारा बनाया, बहुत क्यूट बनाया. वो चाहे हिप्पो हो, वो चाहे मंकी हो, वो चाहे कुछ भी हो. तो आपको पता है कि सारे एनिमल्स जो हैं वो बहुत प्यारे होते हैं. मज़ा आया बहुत ज़्यादा बच्चों को लेके, स्पेशली जो फैमिलीज़ वाले लोग होते हैं ना उनको इस तरह के एडवेंचर्स का बहुत मज़ा आएगा. ऐसे स्टेकेशंस की हम लोगों को फैमिलीज़ को ज़रूरत होती है कि वीकेंड पे या स्कूल में जब छुट्टियाँ हो तो हम लोग इस तरह का टाइम स्पेंड करें. तो ओवरऑल बहुत अच्छा था. अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं क्योंकि हमें अबू धाबी का बहुत ज़्यादा पता नहीं है और अबू धाबी हम बहुत ज़्यादा आते जाते नहीं हैं. इस वजह से लुकमान ने जो है यहाँ GPS लगा लिया. आप इसको लगा लेना उसके साथ. मैं लगाता हूँ. और अब हम लोग जो है ना निकल रहे हैं. मौसम देख लें, बादल कितने प्यारे आए हुए हैं.